बांकानेर सिटी के रईस एक महिला विक्टिम ने तीन तलाक के विरुद्ध फरियाद लिखाई है जिसमें उनके हस्बैंड रफीक रहीम भाई रफीक भाई हुदा जो नगर एसी फुट रोड पर रहते सीरो प्लाजा फ्लैट में उनके विरुद्ध ये फरियाद लिखाई गई है उसमें जो नया कायदा आया है मुस्लिम महिला लग्न पर अधिकारों का रक्षण अधिनियम दो की कलम चार के तहत गुना दाखिल किया गया है इसमें महिला को ट्रिपल तलाक के तहत नोटरी रजिस्ट्रेशन करके तीन तलाक का नोटिस दिया गया है जो ये महिला को मंजूर नहीं है और इस दाखल है। पर उन्होंने ये गुना दाखिल करवाया है जो ये मुस्लिम महिला अधिनियम 2019 हजार उन्नीस है उसमें लग्न पर अधिकारों का रक्षण करने के लिए ये पूरा अधिकार जो अधिनियम जो है बनाया गया है उसके तहत महिला को ये रक्षण मिलता है कि उसको सिर्फ ट्रिपल तलाक बोल देने से तलाक नहीं हो जाता है और उसके जो तलाक की प्रक्रिया है वो कानूनी तौर पे हो तो और महिला को ये मंजूर हो इसके लिए महिला के लगने के रक्षण अधिकारों का रक्षण करने के लिए ये जो कानून बना है उस पर से मोरबी जिले में ये पहला गुना दाखिल हुआ है वाकानेर सिटी में भोग महिला जे पोते ખોજા જ્ઞાતિના છે એમના પતિ રહીમભાઈ રફીકભાઈ હુદા જે સુરેન્દ્રનગર એસી ફૂટના રોડ સિલ્વર પ્લાઝા ફ્લેટ ઉપર રહે છે એમની વિરુદ્ધમાં એણે ટ્રિપલ ક્લાર્ક અંગેનો ગુનો દાખલ કરાયો છે જેમાં ગુનો છે એ મુસ્લિમ મહિલા લગ્નના અધિકારોનું રક્ષણ અધિનિયમ બે હજાર ઓગણીસની કલમ ચાર મુજબ દાખલ થયેલ છે જેમાં એના પતિએ એને ત્રણ વખત તલાક આપી અને પોતાના લગ્ન જીવનથી વિચ્છેદ કરેલ છે જેની વિરુદ્ધ પોતે નારાજ થઈને મહિલાએ આ અંગેની ફરિયાદ વાકરને સિટી પોલીસમાં લખાવી છે અને હાલ જ તપાસ ચાલુ છે